Today, in the subject of the manufacturing technology, we will discuss about the syllabus of the unit 3rd. In case of the unit 3rd, the syllabus is the assembly practices, manufacturing and assembly, process planning, selective assembly, and material handling and devices. Today, we discuss about the material handling and devices. This is the very important topic for any of the industry. If any student have a knowledge of the material handling, then he will be placed in a better position in the industry. The cost of the material handling in any of the Indian industry is account for the 40% cost of the production. And in case of the total time spent, only 20% of the time is for the manufacturing of the product, and while 80% of the time is spent in the material handling. Hence, in case of the cost is more incurred in case of the material handling, if you want to automate the plant, you have to be discuss the idea of the material handling. In today, this is the very important topic. Many students can do in an industry different type of the projects and the research work in the industry about the material handling. What type of the material handling is used in the industry? What the material handling equipment can be improved in the industry? What type of the new material handling equipment can be implemented in the industry? Today we discuss about the introduction and meaning of the material handling and devices, objectives of the material handling, principles of the material handling, selection of the material handling equipment, evaluation of the material handling system, material handling equipment, guidelines for the effective utilization of the material handling equipment, and relationship between the plant layout and the material handling equipment. This is the very important topic for the industry. If you want to save the cost of the item, then you have to be discuss about the material handling. Material handling, the definition of the material handling is the function dealing with the preparation, placing, positioning of the materials to facilitate their movement or the storage. This is the definition of the material handling. Material handling embraces the basic operation in connection with the movement of the bulk, packaged, and individual products in a semi-solid or solid state by the means of the gravity manually or the power actuated equipment within the limits of the individual producing, fabricating, processing, or the service establishment. Hence, the material handling topic is the very important topic for any of the industry. In the modern industry of the Western world, जितने भी जर्मनी में यूके में इंडस्ट्री है वहां पर मटेरियल हैंडलिंग पे काफी ध्यान दिया जाता है. लेबर कॉस्ट वहां पर रिड्यूस किया जाता है. मटेरियल हैंडलिंग को ऑटोमेट किया जाता है जिससे कि कॉस्ट को मिनिमाइज किया जा सके. तो मटेरियल हैंडलिंग का आपको ये बेनिफिट है किसी भी प्लांट में मटेरियल हैंडलिंग को आप ऑटोमेट कर सकते हैं. डिफरेंट टाइप को आप द इक्विपमेंट लगा सकते हैं. जितना ज्यादा आप इक्विपमेंट लगाएंगे कॉस्ट उतना ज्यादा आपको आइटम का रिड्यूस होगा और बिकमिंग ए कंपिटिटिव मार्केट. कंपिटिटिव मार्केट में आप जो है प्रोडक्ट का प्राइस आप मिनिमम में आप जो है दे सकते हैं. ये जो है आपको बेनिफिट है मटेरियल हैंडलिंग का. नाउ द व्हाट आर द डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग. मिनिमाइज द कॉस्ट ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग. कॉस्ट को मिनिमाइज कीजिए. मटेरियल हैंडलिंग कॉस्ट, कॉस्ट जो है किसी भी आइटम का मेजर फैक्टर है जो कि डिसाइड करता है कि आपका कंपनी का सर्वाइवल को वो आपको डिसाइड करता है. कॉस्ट इज द मेजर फैक्टर. हेंस मिनिमाइज द कॉस्ट ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग. मिनिमाइज डिलेज
and interruptions by making available the material at the point of the use at the right quantity at the right time. ये सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव है कि राइट टाइम पे कोई भी मटेरियल किसी भी मशीनरी के पास कस्टमर के पास मिले, राइट क्वांटिटी में मिले. ये सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको मटेरियल हैंडलिंग का है. ये आपको डिलेज को आपको मिनिमाइज कर देगा. इंक्रीज द प्रोडक्टिव कैपेसिटी ऑफ द प्रोडक्शन फैसिलिटी बाय इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ द इनहांसिंग द प्रोडक्टिविटी. इंक्रीज द प्रोडक्टिव कैपेसिटी ऑफ द प्रोडक्शन फैसिलिटी, किसी भी प्रोडक्शन फैसिलिटी का प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देगा. जब भी कोई राइट टाइम पे मटेरियल चाहिए उसको राइट टाइम पे आपको आइटम दे देगा और प्रोडक्टिविटी जो है प्रोडक्शन फैसिलिटी का वो आपको बढ़ा देगा. सेफ्टी इन द मटेरियल हैंडलिंग थ्रू द इंप्रूवमेंट इन द वर्किंग कंडीशन. मटेरियल हैंडलिंग आप बेटर ऑटोमेशन कर देंगे. आप तो रोबोटिक्स लग रहे हैं, फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम लग रहे हैं. मटेरियल हैंडलिंग को आप जो है सेफ्टी के साथ जो है वर्किंग कंडीशन में तो आपको सेफ्टी पर आपको प्रोड्यूस करेगा. दूसरा, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट. मेटल हैंडलिंग इक्विपमेंट का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन किया जाए इंडस्ट्री में, इससे आपको जो है कॉस्ट आपको बढ़ जाता है. बहुत सा इक्विपमेंट है जो कि मैनुअली आपको आपको ह्यूमन के द्वारा हैंडल नहीं किया जा सकता. वो आपको मेटल हैंडलिंग इक्विपमेंट लगा करके आप उसका हैंडल कर सकते हैं. प्रिवेंशन ऑफ द डैमेज ऑफ द मटेरियल. डैमेज ऑफ द मटेरियल आपको नहीं होगा अगर आप डिफरेंट टाइप ऑफ द इक्विपमेंट में आप जो है मटेरियल हैंडलिंग कैरी करते हैं, आपको डैमेज आपको नहीं होगा. लोअर इन्वेस्टमेंट इन द प्रोसेस इन्वेंट्री. प्रोसेस इन्वेंट्री में आपको लोअर इन्वेस्टमेंट हो, इसलिए आपको मटेरियल हैंडलिंग का आपका ऑब्जेक्टिव है. दीज आर द सेवन ऑब्जेक्टिव ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग. दीज आर द सेवन ऑब्जेक्टिव ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग. Then the principles of the material handling. These are the principles of the material handling. These are the 20 principles of the material handling are given here. That the what type of the principles are adopted in case of the any of the industry. These principles to be adopted in industry to improve the Indian industry. जो इंडियन एसएमई है वो लेबर बेस्ड है. आप वहां पर मटेरियल हैंडलिंग आप उसको बेटर कर दीजिए, आपको लेबर बेस्ड खत्म हो जाएगा, आपका जो है कॉस्ट में सेविंग होगा. पहला प्रिंसिपल है प्लानिंग प्रिंसिपल. प्लानिंग आपको बेटर होगा इफ यू यूज द मटेरियल हैंडलिंग. प्लानिंग आपका बेटर होगा. ऑल हैंडलिंग एक्टिविटी शुड बी प्लान. देन सिस्टम प्रिंसिपल. Plan a system integrating as many handling activity as possible, coordinating the full scope of the operations. Receiving, storage, production, inspection, packaging, warehouses, supply and transportation. ये आपको system principle है. आपको system में आपको integrate करेगा, material को receive करेगा, material को storage करेगा, material को production में करेगा, material को inspection में करेगा, पैकिंग करेगा और मटेरियल को वेयर हाउसिंग करेगा. ये सारे सिस्टम प्रिंसिपल आपको, ये जो है प्रिंसिपल है मटेरियल हैंडलिंग का. आप सभी जगह आप मटेरियल हैंडलिंग लगा सकते हैं. तीसरा है स्पेस यूटिलाइजेशन प्रिंसिपल. मेक ऑप्टिमम यूज ऑफ द क्यूबिक स्पेसेस. बहुत सारे मेट्रो सिटी में आपको स्पेस का बहुत ज्यादा कीमत होता है, तो मटेरियल हैंडलिंग यूज करके आप जो है क्यूबिक स्पेस का आप जो है मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर सकते हैं. ये आपको मटेरियल हैंडलिंग का आपको प्रिंसिपल है. नंबर फोर, यूनिट लोड प्रिंसिपल. इंक्रीज क्वांटिटी साइज वेट ऑफ द लोड हैंडल. आप जो है जो क्वांटिटी है साइज है वेट ऑफ द लोड हैंडल वो आप कर सकते हैं. पांचवा है ग्रेविटी प्रिंसिपल. यूटिलाइज ग्रेविटी टू मूव ए मटेरियल व्हेन एवर प्रैक्टिकेबल. ग्रेविटी का यूज कीजिए. यूज टू ग्रेविटी. आप ऊपर से नीचे लाना है, थर्ड फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर पे लाना है, आप ग्रेविटी का आप यूज कीजिए. मटेरियल फ्लो प्रिंसिपल. प्लान एंड ऑपरेशन सिक्वेंस एंड इक्विपमेंट अरेंजमेंट टू द ऑप्टिमाइज मटेरियल फ्लो.
मटेरियल फ्लो प्रिंसिपल है। आप सीक्वेंस का अरेंज कीजिए, इक्विपमेंट अरेंजमेंट कीजिए, सिंप्लीफिकेशन प्रिंसिपल, रिड्यूस कंबाइन और इलिमिनेट अननेसेसरी मूवमेंट एंड और इक्विपमेंट, है ना। आप जो है अननेसेसरी मूवमेंट को हटाइए। सेफ्टी प्रिंसिपल, प्रोवाइड फॉर सेफ हैंडलिंग मेथड्स एंड इक्विपमेंट। सेफ्टी प्रिंसिपल, सेफ हैंडलिंग ऑफ द मेथड्स एंड द इक्विपमेंट आर नेसेसरी। मैकेनाइजेशन प्रिंसिपल, यूज मैकेनिकल और ऑटोमेटेड मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट। यूज मैकेनिकल और द ऑटोमेटेड मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट इन द इंडस्ट्री। आप कोई भी इंडस्ट्री में आप प्रोजेक्ट कर सकते हैं, मटेरियल हैंडलिंग के ऊपर में कर सकते हैं, किस तरह का मैकेनिकल और ऑटोमेटेड मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट इंडस्ट्री में लगाया जा सकता है। आप किसी भी इंडस्ट्री में इसका स्कोप को जानकारी ले सकते हैं कि किस तरह का मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट आपको वहां पर लगाना है। फ्लेक्सिबिलिटी प्रिंसिपल, यूज मेथड्स एंड इक्विपमेंट्स दैट कैन परफॉर्म ए वैरायटी ऑफ टास्क एंड एप्लीकेशन। फ्लेक्सिबिलिटी प्रिंसिपल, यूज मेथड्स एंड इक्विपमेंट दैट कैन परफॉर्म ए वैरायटी ऑफ टास्क एंड एप्लीकेशन। इक्विपमेंट सिलेक्शन प्रिंसिपल, कंसिडर ऑल एस्पेक्ट ऑफ द मटेरियल मूव एंड मेथड टू बी यूटिलाइज। डेड वेट प्रिंसिपल, रिड्यूस द रेशियो ऑफ द डेड वेट टू पे लोड इन द मोबाइल इक्विपमेंट। मोशन प्रिंसिपल, इक्विपमेंट डिजाइन टू ट्रांसपोर्ट मटेरियल शुड बी केप्ट इन द मोशन। आइडियल टाइम प्रिंसिपल, रिड्यूस आइडियल टाइम अनप्रोडक्टेड टाइम ऑफ बोथ मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट एंड द मेन पावर। Reduce the idle time, reduce the unproductive time with the help of the material handling equipment. This is the principle of the material handling equipment. Maintenance principle, plan for the preventive maintenance, schedule repair of the all handling equipment. And the another principles are the obsolescence principle. Replace obsolete handling methods when more efficient method equipment will improve the operation. ये आपको बहुत जरूरी है। किसी आप प्लांट में आप जो है मटेरियल हैंडलिंग के ऊपर में प्रोजेक्ट करते हैं तो ऑब्सोलीट मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट को हटाने का जो है सुझाव देना बहुत जरूरी है। और नए मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट जो जापान में यूज हो रहे हैं, जो आपको सिंगापुर में यूज हो रहे हैं, वो आपको प्लांट में आपको ऑटोमेटेड मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम को सजेशन करना बहुत जरूरी है। कैपेसिटी प्रिंसिपल, यूज हैंडलिंग इक्विपमेंट टू हेल्प अचीव द फुल कैपेसिटी। हैंडलिंग इक्विपमेंट को आप जो है मैक्सिमम कैपेसिटी में यूज कीजिए। दूसरा कंट्रोल प्रिंसिपल, यूज मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट टू इंप्रूव द प्रोडक्शन कंट्रोल। प्रोडक्शन कंट्रोल को करने के लिए मटेरियल हैंडलिंग का यूज किया जाए। इन्वेंट्री कंट्रोल को करने के लिए आपको मटेरियल हैंडलिंग का यूज किया जाए। ये आपको कंट्रोल प्रिंसिपल है। परफॉर्मेंस प्रिंसिपल, determine efficiency of the handling performance in term of the cost per unit handle, which is a primary criterion. Performance principle is very important for the material handling equipment. Hence, these are the principles of the material handling equipment. What are the different principles of the material handling equipment? We have discussed about the objectives of the material handling equipment and principles of the material handling equipment. Then the selection of the material handling equipment. What will be the selection of the material handling equipment? कैसे जो है material handling equipment का selection किया जाए? ये यहाँ पर आप करेंगे. What are the different factors to be taken into account in selection of the material handling equipment? Number one is the property of the material. What are the different property of the material? Material is solid, liquid or gas. What size, shape and weight is to be moved? Important consideration according to the range of the available equipment under this one. Similarly, if a material is a fragile, corrosive or toxic, which type of the material handling devices will be used? नंबर सेकंड, लेआउट एंड करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द बिल्डिंग। बिल्डिंग का लेआउट किस तरह का है, बिल्डिंग का करेक्टरिस्टिक किस तरह का है, किस तरह का बिल्डिंग है आपको, अगर चार फ्लोर है तो चार फ्लोर में मटेरियल हैंडलिंग ऊपर से नीचे कैसे जो है सारे फ्लोर में किया जाए, ये आपको डिसाइड करना जरूरी है।
दूसरा कंटिन्यूअस प्रोडक्शन है उसका मटेरियल हैंडलिंग अलग होगा, इंटरमिटेंट प्रोडक्शन है उसका मटेरियल हैंडलिंग अलग होगा, फिक्स पोजीशन है, ग्रुप पोजीशन है, उसका मटेरियल हैंडलिंग आपको अलग होगा। इसीलिए आपको किस तरह का प्लांट लेआउट है, प्लांट लेआउट पे आपको मटेरियल हैंडलिंग आपको डिपेंड करेगा कि आपको मल्टी स्टोरीड है उसका आपको प्लांट लेआउट आपका मटेरियल हैंडलिंग अलग होगा। रैम्स है, इंडस्ट्रियल ट्रक्स है, वो सारा यूज कर सकते हैं, उसका मटेरियल हैंडलिंग आपका अलग होगा। तीसरा है प्रोडक्शन फ्लो। इफ द फ्लो इज फेयरली कॉन्स्टेंट बिटवीन द टू फिक्स्ड पोजिशन दे आर नॉट लाइकली टू चेंज फिक्स्ड इक्विपमेंट सच एज ए कन्वेयर। हाँ अटेंडेंस, हाँ अटेंडेंस लगा देते हैं, अटेंडेंस लगा देते, लगा दो सर, अटेंडेंस लगा देते। अभिषेक दुबे जी नंबर टू, यस सर प्रेजेंट। 41 शेखर जी प्रेजेंट, 39 रौनक जी प्रेजेंट, आकाश पवार जी 3 प्रेजेंट, आशीष जी 7 प्रेजेंट, चंदन शाह जी 8 प्रेजेंट, जैनेश चौहान जी 22 प्रेजेंट, पवन नेगी जी 30, नंदिनी जी 29, प्रिंस रोहा जी 31, राहुल जी 32, राखी जी 37, राहुल जी 32, ऋषभ नायक जी 54, हिमांशु पुंडीर जी 18, आज जो प्रेजेंट है हिमांशु पुंडीर जी 18, अभिषेक कुमार दुबे जी 2, ऋषभ नायक जी 54, राखी जी 37, राहुल जी 32, प्रिंस रोहा जी 31, पवन नेगी जी 30, नंदिनी जी 29, जैनेश चौहान जी 22, चंदन शाह जी 8, आशीष जी 7, रौनक कुमार जी 39 एंड शेखर जी 41, है ना, आकाश जी 3, ये सारे आज प्रेजेंट हैं। हम लोग मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट के बारे में डिस्कस कर रहे थे। मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट के बारे में प्रोजेक्ट और रिसर्च बहुत ज्यादा चल रहा है। किसी भी इंडस्ट्री में जाते हैं वहां पर आप आइडेंटिफाई कीजिए विच टाइप ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट इज यूज्ड इन द इंडस्ट्री, कितने मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट जो है ऑब्सोलीट हो चुके हैं और नए नए वर्ल्ड में कौन सा मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट आया है उसके बारे में आप उनको सजेशन दीजिए कि ये सारे मटेरियल हैंडलिंग आप ऑटोमेशन कीजिए, प्लांट का ऑटोमेशन कीजिए, आपको कॉस्ट बहुत सेव हो जाएगा और जो है आइटम का प्रोडक्शन कॉस्ट रिड्यूस हो जाएगा एंड टेक द कॉम्पिटिटिव एडवांटेज ऑफ द मार्केट, है ना। तो प्रोडक्शन फ्लो किस तरह का है उस पर आपको डिपेंड करेगा आपको मटेरियल हैंडलिंग, जो सिलेक्शन ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट विल डिपेंड अपॉन द प्रोडक्शन फ्लो। If the flow is fairly constant between the two fixed position that are not like to change fixed equipment such as a conveyor or goods can be successfully used. If on the other hand the flow is not constant then the direction changes and the different moving equipment can be used in an industry. Cost consideration. This is one of the most important consideration in the case of the cost. Cost reducing is the major factor of any of the industry by using the material handling by different type of the conveyors, by different types of the rollers, different type of the cranes, different type of the you can reduce the cost of the material handling, hai na, narrow the range of the suitable equipment while costing can help in taking the final decision. Several cost elements
equipment that are capable of handling the same load, initial investment and operating and maintenance cost are the vital factor for the selection of the material handling equipment. Kis tarah ka material handling equipment lagaya jaye, किसका कितना कॉस्ट आता है, ये कॉस्ट कंसिडरेशन जो है आपको मेजर फैक्टर है किसी भी इंडस्ट्री का सक्सेसिव करने के लिए, सक्सेस में आने के लिए. नेचर ऑफ द ऑपरेशन, किस तरह का ऑपरेशन जो है आपको वहां पर हो रहा है इंडस्ट्री में, सिलेक्शन डिपेंड अपॉन द नेचर ऑफ द ऑपरेशन, वेदर हैंडलिंग इज द टेम्पररी और द परमानेंट. और मटेरियल हैंडलिंग अगर टेम्पररी है कि परमानेंट है, अगर परमानेंट है तो फिक्स टाइप का मटेरियल हैंडलिंग, ऑटोमेटेड मटेरियल हैंडलिंग, आपको जो है कॉस्टली मटेरियल हैंडलिंग आप वहां पर लगा सकते हैं. वेदर द फ्लो इज कंटिन्यूअस फ्लो है तो आप वहां पे कन्वेयर लगा सकते हैं, तो इस पर डिपेंड करेगा. इंटरमिनेंट फ्लो है उस पर भी डिपेंड करेगा. मटेरियल फ्लो पैटर्न वर्टिकल है कि हॉरिजॉन्टल है, इस पे आपको डिपेंड करेगा कि किस तरह का जो है इक्विपमेंट आपको लगाया जाए. और छठा फैक्टर है इंजीनियरिंग फैक्टर. सिलेक्शन ऑफ द इक्विपमेंट विल डिपेंड्स अपॉन द इंजीनियरिंग फैक्टर लाइक डोर, सीलिंग डायमेंशन, फ्लोर स्पेस, फ्लोर कंडीशन, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ. ये सारे इंजीनियरिंग फैक्टर पे आपको डिपेंड करेगा कि फ्लोर स्पेस कितना है, फ्लोर कंडीशन कितना है, डोर कितना है, उस पर डिपेंड करेगा. Reliability of the equipment and the supplier reputation and the after sale service also plays an important role in selecting the material handling equipment. आपको reliability of the equipment है, after sale service है, ये उस पर आपको depend करेगा, आपको equipment पे आपको depend करेगा. Evaluation of the material handling system, जो आपके material handling system है उसको कैसे इवोल्यूएट किया जाए, यहां पे आपको दिखाया गया है. द कॉस्ट फैक्टर्स, इन्वेस्टमेंट कॉस्ट, लेबर कॉस्ट, एंटिसिपेटेड सर्विस हावर्स पर ईयर, यूटिलाइजेशन कितना है, यूनिट लोड कैरिंग कैपेबिलिटी कितनी है, लोडिंग एंड अनलोडिंग करेक्टरिस्टिक्स क्या है, ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या है, साइज रिक्वायरमेंट, ये सारे जो है आपको मेटेरियल हैंडलिंग का इवोल्यूशन के लिए आपको मेजर फैक्टर है. सोर्स ऑफ द पावर क्या है, कंडीशन वेयर द इक्विपमेंट हैज टू बी ऑपरेट, ये आपको निकालना है. द यूजुअली रिजल्ट इन इंप्रूविंग द रेशियो ऑफ द ऑपरेटिंग टाइम टू द लोडिंग टाइम थ्रू द पैलेटाइजिंग, अवॉइडिंग डुप्लीकेट मूवमेंट, ऑब्सोलीट हैंडलिंग सिस्टम को हटाया जाए, मोर इफिशियंट इक्विपमेंट को लगाया जाए. ये आपको इवोल्यूशन ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम आपको करना किसी भी इंडस्ट्री में आपको जरूरी है. ये फॉर्मूला आपको दिया हुआ है, आप ये फॉर्मूला इंडस्ट्री में लगा सकते हैं. मटेरियल हैंडलिंग लेबर रेशियो है ना, पर्सनल असाइंड टू द मटेरियल हैंडलिंग, टोटल ऑपरेटिंग वर्कफोर्स है ना, ये आपको मटेरियल हैंडलिंग लेबर रेशियो है ना. इक्विपमेंट यूटिलाइजेशन रेशियो इज एन इंपॉर्टेंट इंडिकेटर फॉर जजिंग द मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम है ना. तो मटेरियल हैंडलिंग लेबर रेशियो का फॉर्मूला आपको दिया हुआ है, ये फॉर्मूला आप इंडस्ट्री में लगाइए है ना. कितने पर्सनल असाइंड है मटेरियल हैंडलिंग के लिए, टोटल ऑपरेटिंग वर्कफोर्स कितना है, ये लगाइए, आपको पता चल जाएगा कि जो है कितना मटेरियल हैंडलिंग का आप यूटिलाइज कर रहे हैं. इन ऑर्डर टू असेंटन द हैंडलिंग सिस्टम डिलीवर्स वर्क सेंटर्स विद द मैक्सिमम एफिशिएंसी, इट इज डिजायर्ड टू कंप्यूट डायरेक्ट लेबर हैंडलिंग लॉस रेशियो. दिस इज द फॉर्मूला फॉर द डायरेक्ट हैंडलिंग लेबर रेशियो, मेटेरियल हैंडलिंग टाइम लॉस्ट ऑफ द लेबर, टोटल डायरेक्ट लेबर टाइम, ये आपको डायरेक्ट लेबर हैंडलिंग लॉस रेशियो है, ये आपको फॉर्मूला है, ये आपको इसको यूटिलाइज कर सकते हैं और इसको आप यूज कर सकते हैं. दूसरा, व्हाट आर द एफिशिएंस ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग इज डिपेंड अपॉन द फॉलोइंग फैक्टर्स. दी आर द फैक्टर्स, दी आर द फाइव फैक्टर, फोर फैक्टर्स आर गिवन हियर ऑन विच द एफिशिएंसी ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम डिपेंड्स. एफिशिएंसी ऑफ द हैंडलिंग मेथड्स इंप्लाइड फॉर हैंडलिंग ए यूनिट वेट through a unit distance, efficiency of layout which determines the distance through which the material have to be handled, utilization of the handling facility, efficiency of the speed of the handling, efficiency of the speed of the handling, ये आपको चार फैक्टर्स हैं मटेरियल हैंडलिंग का एफिशिएंसी को डिटरमाइन करने के लिए. efficiency of the handling methods, efficiency of the layout,
यूटिलाइजेशन ऑफ द हैंडलिंग फैसिलिटी, इफिशियंसी ऑफ द स्पीड ऑफ द हैंडलिंग, इस पे आपको डिपेंड करेगा. इन कंक्लूजन इट कैन बी सेड दैट एन इफेक्टिव मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम डिपेंड्स अपॉन टेलरिंग द लेआउट इक्विपमेंट टू सूट द स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट. है ना, मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट्स, क्या क्या इक्विपमेंट है मटेरियल हैंडलिंग में, आपको यहां पर समराइज किया गया है जो कि इंडस्ट्री में किस तरह का मटेरियल हैंडलिंग आपको यूज होता है, कौन कौन सा मटेरियल हैंडलिंग यूज हो रहा है, आपको यहां पर समराइज किया गया है. और ये सारे आप देख करके आप जो है किसी इंडस्ट्री में जाते हैं तो वहां पर आइडिया कर सकते हैं कि कौन कौन से मटेरियल हैंडलिंग वहां पर यूज हो रहा है और कौन कौन सा मटेरियल हैंडलिंग वहां पर सजेस्ट किया जा सकता है. तो ब्रॉडली जो है मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट दो तरह का आपको पता कैटेगरी में बांटा गया है. फिक्स्ड पाथ इक्विपमेंट विच मूव इन द फिक्स्ड पाथ मींस कॉन्वेयर्स, मोनोरोल डिवाइसेस, क्यूट्स एंड पुली ड्राइव इक्विपमेंट अलोंग दिस कैटेगरी. इस कैटेगरी में फिक्स्ड पाथ इक्विपमेंट में आपको कॉन्वेयर्स आता है, जहां आपको फिक्स्ड पाथ है, लगातार कंटिन्यूअस प्रोडक्शन होते जा रहा है, वहां पर आप कॉन्वेयर लगा सकते हैं, मोनोरोल डिवाइसेस लगा सकते हैं. फाउंड्री के बहुत सारा शॉप में आप मोनोरोल डिवाइसेस वहां पर सैंड को कैरी करने के लिए वहां पर आपको लगाया जाता है. हाँ बताइए सर, कार्तिक को ऐड कर लीजिए सर, बोल रहे बार को. क्या कह रहे हैं कार्तिक का? सर कार्तिक को ऐड कर लीजिए. हाँ नहीं वहाँ ठीक है, वो अभी अभी ज्वाइन किए हैं, उनको ऐड कर लिया. हाँ और भी कोई स्टूडेंट रह रहा है? कार्तिक जी को मैंने ऐड कर लिया. ठीक है सर. हाँ और भी फिर दोबारा भी मैं अटेंडेंस ले लूंगा, अगर कोई बच्चा रह रहा है तो उसका भी अटेंडेंस में ले लूंगा. तो मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट जो है इंडस्ट्री में दो तरह का होता है, एक तो फिक्स्ड पाथ इक्विपमेंट. हेलो. हाँ बताइए सर. मेरी कुछ दिनों से प्रॉब्लम चल रही थी घर पे, फैमिली प्रॉब्लम, तो सर अटेंडेंस अटेंडेंस का कोई इशू तो नहीं होगा? नहीं, आप अमित गुप्ता जी से बात कीजिए, क्योंकि अटेंडेंस तो वो लगातार ले लेते हैं ना एक्सेल शीट में. जी सर. तो आप उनसे बात कीजिए, अमित गुप्ता जी से. ठीक है सर, मैं बात. हाँ वो कॉलेज में जाते हैं तो वो जो है आपका कुछ जो है कुछ उपाय लगा देंगे, कुछ बता देंगे वो. सही सर. कितनी यूनिट हो गई हमारी इसमें? इसमें आपका हेलो यूनिट फोर में एब्रेसिव जेट मशीनिंग, वाटर जेट मशीनिंग, एब्रेसिव वाटर जेट मशीनिंग, अल्ट्रासोनिक मशीनिंग, ये यूनिट फोर का हो गया. यूनिट फाइव में इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग, वायर कट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग, इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग, यूनिट फाइव का हो गया. यूनिट सिक्स का लेजर बीम मशीनिंग, प्लाज्मा आर्क मशीनिंग एंड इलेक्ट्रॉन बीम मशीनिंग, ये आपको तीन यूनिट आपको हो गया है. और चौथा यूनिट यूनिट फोर यूनिट थर्ड, उसमें हमने आज मटेरियल हैंडलिंग शुरू किया है. है ना? ठीक है सर. इसमें आपको MCQ भी भेज दिए गए हैं और लेक्चर नोट्स भी आपको भेज दिए गए हैं, कभी भी दिक्कत हो तो कभी भी फोन कर सकते हैं. है ना? ठीक है सर. हाँ कहीं दिक्कत हो तो कभी भी आप जो है उसको फोन करके आप उसको क्लियरिफाई कर सकते हैं. ठीक है सर. थैंक यू सर. हाँ हाँ थैंक यू थैंक यू. इसमें आपको फिक्स पाथ इक्विपमेंट्स लग रहा है और वेरिएबल पाथ इक्विपमेंट लग रहा है. तो देखिए फिक्स्ड पाथ इक्विपमेंट जब लगेगा, जब इंडस्ट्री आपको स्टैंडर्डाइज्ड है और लगातार प्रोडक्शन होते जा रहा है, आपको इंडस्ट्री को बदलना नहीं है, प्रोडक्ट को बदलना नहीं है, एक ही आइटम बार बार यूनिलीवर का लक्स साबुन है वो आपको हमेशा निकलता रहता है, थ्रू आउट द वर्ल्ड जाता रहता है, तो आपको उसमें फिक्स्ड पाथ इक्विपमेंट लगेगा. फिक्स्ड पाथ लगा दीजिए, सारी मशीनरी स्टैंडर्ड है, आपको प्लेस स्टैंडर्ड है, वो हमेशा आपको कंटिन्यूअस प्रोडक्शन वो आपको देता रहेगा, ये आपको फिक्स्ड पाथ इक्विपमेंट है. वेरिएबल पाथ का मतलब तब लगेगा जब जो है प्रोडक्ट जो है का नेचर चेंज करते रहता है, प्रोडक्ट का वेराइटी, प्रोडक्ट का टाइप आपका चेंज करते रहता है. तो ये आपको कॉस्मेटिक इक्विपमेंट बनाते हैं. दूसरा जहां पर प्रोडक्ट वैरायटी चेंज होते रहता है, गाड़ी का मॉडल बार बार चेंज होते रहता है, हर साल नई गाड़ी का मॉडल चेंज हो जाता है, तो आपको वेरिएबल पाथ इक्विपमेंट वहां पर लगेगा. जहां पर कि आप मॉडल चेंज कर देते हैं, आप मशीन चेंज कर देते हैं, तो आपको वेरिएबल पाथ इक्विपमेंट लगेगा. तो ये आपको डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट थ्रू देयर साइज फैक्टर इज टू बी द कंसिडरेशन. ट्रक्स है, फोर्कलिफ्ट मोबाइल्स है, क्रेन्स, मेट्रो इंडस्ट्रियल ट्रक्स है, ये फोर्कलिफ्ट्स आर
इन द मेनी रेंज ये आपको मेटल हैंडलिंग इक्विपमेंट आपको ये लगेगा, दो तरह के होते हैं और पांच कैटेगरी में इसको बांटा गया है, मेटल हैंडलिंग इक्विपमेंट को पांच कैटेगरी में बांटा गया है। ये पहला कैटेगरी है कन्वेयर्स, दूसरा कैटेगरी है इंडस्ट्रियल ट्रक्स, तीसरा कैटेगरी है क्रेन्स एंड होस्ट, और चौथा कैटेगरी है कंटेनर्स, और पांचवा कैटेगरी है रोबोट्स। ये यहां पर आपको मैं फिगर आपको सारे मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट का आपको मैं दिखा देता हूं, 11 फिगर है। व्हील कॉन्वेयर देखिए इस तरह का लगता है इंडस्ट्री में, व्हील कॉन्वेयर है ये, आपको व्हील कॉन्वेयर है और ये आपको स्क्रू कॉन्वेयर है। ये जो कॉन्वेयर है स्क्रू से चलेगा, ये जो कॉन्वेयर है आपको व्हील से चलेगा, है ना। सर यूनिट थ्री में आपने ये मैन्युफैक्चरिंग एंड प्रोसेसिंग करा दी? नहीं, यूनिट मैन्युफैक्चरिंग एंड असेंबलिंग नहीं, अभी अभी आज आज ही शुरू किया है यूनिट थर्ड को, तो मटेरियल हैंडलिंग वही मैं करवा रहा हूँ यूनिट थर्ड में अभी, और कोई हुआ नहीं। हाँ, लेक्चर नोट्स मैंने भेज दिए हैं लेकिन करवाया अभी नहीं है। यूनिट थर्ड में आपको मटेरियल हैंडलिंग, ये आपको इम्पोर्टेंट टॉपिक है मटेरियल हैंडलिंग। ठीक है सर, जितना ज्यादा किसी कंपनी का मटेरियल हैंडलिंग रोबस्ट होगा वो कंपनी उतना ज्यादा सर्वाइवल करेगा। ठीक है सर। सर इसमें से दो पीडीएफ भेज दिया आपने, कौन सी वाली है? अच्छा, आज मैंने भेजा है दोनों मटेरियल हैंडलिंग का ही है, और उसके पहले मैंने यूनिट थर्ड का पहले भेजा था। हाँ, आज जो भेजा है वो मटेरियल हैंडलिंग का ही भेजा है मैंने। नहीं सर, आपने दो भेजी है, दोनों में से पहली पढ़नी है दूसरी पढ़नी है? दोनों आपका मटेरियल हैंडलिंग से ही रिलेटेड है, तो आप पहली जो पढ़ दीजिए वो आपको कंप्लीट हो जाता है, दूसरा आपको एक्स्ट्रा में भेजा गया है ना। ठीक है सर, ठीक है। दूसरा आपको एक्स्ट्रा में भेजा गया है, आप पहला ही पढ़ लीजिए, वो आपको कंप्लीट हो जाता है, आपका सिलेबस रिक्वायरमेंट आपको कंप्लीट कर लेता है। दूसरा जो भेजा गया है उसमें कई इंडस्ट्री के फोटो है कि मटेरियल हैंडलिंग कैसा है, तो वो उसके बारे में आपको बता रहा है ना। ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये जो तीसरा फिगर है ये बेल्ट कॉन्वेयर है, ये कॉन्वेयर आपको बेल्ट में आपको चलता है, ये आपको देखिए यहां पर मटेरियल गिर रहा है और ये बेल्ट के थ्रू आपको जाता रहता है। ब्रिटानिया बिस्कुट इंडस्ट्री में विजिट किया था, वहां पर बेल्ट कॉन्वेयर का सिस्टम काफी लगाया हुआ है ब्रिटानिया बिस्कुट में, वहां पर सारे जो है बिस्कुट उसके बेल्ट से ही कॉन्वेयर आपको चले जाते हैं, तो कोई जरूरत नहीं है लेबर चार्ज को लगाने का, लेबर लगाने का कोई जरूरत नहीं है, आपको बेल्ट से ही एक प्लेस से दूसरे को प्लेस में आपको चले जाते हैं। रोलर कॉन्वेयर का आपको यहाँ पर फिगर दिया हुआ है देखिए, है ना। आप फोर्थ फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर लाना चाहेंगे, आप रोलर लगा दीजिए और आपका कॉन्वेयर में वो आ जाएगा, रोलर कॉन्वेयर बहुत अच्छा है। कोई भी आपको लेबर का झंझट ही नहीं है, कोई भी आपको किसी आदमी का जरूरत ही नहीं है, आप जो है फोर्थ फ्लोर में रोलर में आप लगा दीजिए, मटेरियल आपका ग्राउंड फ्लोर में आ जाएगा। ये आपको रोलर कन्वेयर लगाया हुआ है। ये बहुत सारे जो डेवलप्ड कंट्री है वो मटेरियल हैंडलिंग का बहुत ज्यादा यूज करते हैं, इसीलिए उसका आइटम जो है का कॉस्ट कम पड़ता है, क्योंकि वो मटेरियल हैंडलिंग पे यूज करते हैं। जिप क्रेन है ये फिगर, कोई भी हैवी लोड को आपको कैरी करना है जिप क्रेन से कैरी कर सकते हैं। ये ब्रिज क्रेन का फिगर है, ये ब्रिज है ना, और ये यहां से यहां तक आपको मूव करता है एक जगह से दूसरे जगह। हैवी इक्विपमेंट को आपको ले जाना है, मोटर का असेंबली हो रहा है आपको, तो आपको ब्रिज क्रेन आपको लगाना पड़ेगा। बड़ा बड़ा डीजी सेट है, डीजी सेट का असेंबली हो रहा है, आपको गार्डन रिसीव बिल्डर्स में ये आपको लगा हुआ है, आपको ये ब्रिज क्रेन वहां पे लगाते हैं। जैसे बड़ी बड़ी मशीनें हैं, मशीनें का असेंबली होनी है एक जगह से दूसरे जगह ले जाना है, तो आपको ब्रिज क्रेन आपको लगाना पड़ेगा। ये ब्रिज क्रेन का आपको फिगर दिया हुआ है, ब्रिज क्रेन का फिगर दिया हुआ है। ये आपको प्लेटफॉर्म ट्रक का फिगर दिया हुआ है, प्लेटफॉर्म ट्रक ये आपको लगाया हुआ है, ये प्लेटफॉर्म ट्रक का फिगर है। कई इंडस्ट्री में आपको एक जगह से दूसरे जगह आपको इक्विपमेंट जो है आपको ट्रक के हेल्प से आपको कैरी किया जाता है। ये आपको फोर्क ट्रक का आपको लगाया हुआ है, आपको कई इक्विपमेंट जो है फोर्क ट्रक में आपको कैरी किया जाता है ना, फोर्क ट्रक में कैरी किया जाता है एक जगह से दूसरे जगह इंडस्ट्री में सामान को जो है पहुंचाया जाता है। ये आपको फोर्क ट्रक का आपको लगाया हुआ है। दूसरा चेन होस्ट ये लगाया हुआ है, चेन होस्ट
एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर में ले जाना है, चेन होस्ट को यूज कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल होस्ट एक जगह से दूसरे जगह ले जाना है, इलेक्ट्रिकल होस्ट को यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इक्विपमेंट आपको कैरी करेगा, आप कहीं भी इंडस्ट्री में आपको इलेक्ट्रिकल होस्ट की मदद से, ये आपका जो है बटन स्विच है, यहाँ पर आप बटन लेते जाइए और जो है ये आपको इलेक्ट्रिकल होस्ट का आपको फिगर दिया हुआ है और ये जो है सारा आपको एक प्लेस से दूसरे प्लेस में आपको कैरी करेगा, इलेक्ट्रिकल होस्ट का आपको दिया हुआ है। दूसरा स्पाइरल क्यूट का दिया हुआ है, ऊपर से नीचे गिराना है मेटेरियल नीचे आ जाएगा, स्पाइरल क्यूट का आपको दिया हुआ है ना। फोर्थ फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर में लाना है, फोर्थ फ्लोर से थर्ड फ्लोर में लाना है, आपको स्पाइरल क्यूट में वहां पर आपको आ जाएगा। इंडस्ट्रियल ट्रैक्टर का दिया हुआ है फिगर, इंडस्ट्रियल ट्रैक्टर का आपको फिगर दिया हुआ है। तो ये सारे इक्विपमेंट, इलेक्ट्रिकल होस्ट का आपको फिगर दिया हुआ है, ये एक जगह से दूसरे जगह कैरी करना है। इलेक्ट्रिकल होस्ट आप जो है लगा सकते हैं, तो ये लगा करके आपको जो है बहुत ज्यादा जो है आपको जो है हेल्प मिल जाएगा। और ये सो है, ये सारे कौन कौन सा इक्विपमेंट आपका लगा हुआ है इंडस्ट्री में वो देखिए, और कौन कौन सा इक्विपमेंट लगानी है वो सारा आप कैरी कीजिए, आपको सारा पता चल जाएगा कि किसी इंडस्ट्री में कौन सा मटेरियल हैंडलिंग डिवाइसेस आपको आपको लगा हुआ है, कौन सा लगाना है उसके बारे में आपको बहुत ज्यादा आइडिया लग जाएगा। ये मटेरियल हैंडलिंग आपको बहुत ज्यादा आपको हेल्प करेगा किसी भी प्लांट को इफिशियंसी को इंप्रूव करने में। दीज आर द गाइडलाइंस फॉर इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट, दीज आर द गाइडलाइंस फॉर द डिजाइन कॉस्ट डिडक्शन ऑफ द मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट। नंबर वन, एज मटेरियल हैंडलिंग एड्स नो वैल्यू टू द इंक्रीज द प्रोडक्शन साइकिल टाइम, इन इलिमिनेट हैंडलिंग वेयर एवर पॉसिबल, आइडियली देयर शुड बी नॉट एनी हैंडलिंग एट ऑल। ये आपको पहला आपको गाइडलाइन दिया हुआ है। दूसरा गाइडलाइंस दिया हुआ है, सिक्वेंस द ऑपरेशन इन लॉजिकल मैनर सो दैट द हैंडलिंग इज यूनिडायरेक्शनल एंड स्मूथ। मेटल हैंडलिंग हमेशा आपको यूनिडायरेक्शनल बनाइए, एक डायरेक्शन में जाएगा, स्मूथ जाएगा, और जो जो ऑपरेशंस हो रहे हैं उसको सीक्वेंस में लाइए आपको लॉजिकल मैनर में। ये गाइडलाइंस आपको मेटल हैंडलिंग के लिए है। तीसरा है यूज ऑफ द ग्रेविटी, ग्रेविटी को यूज कीजिए। अपर फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर में लाना है, ग्रेविटी को यूज कीजिए। एक जगह से दूसरे जगह ले जाना है, ग्रेविटी को यूज कीजिए, ग्रेविटी को यूज कीजिए। आपको इससे जो है आपको कंजर्वेशन ऑफ द पावर होगा, कंजर्वेशन ऑफ द फ्यूल होगा। फाउंड्री इंडस्ट्री में आपको ये ग्रेविटी का यूज मैक्सिमम किया जाता है, कॉन्वेयर ग्रेविटी कॉन्वेयर लगाए जाते हैं एक जगह से दूसरे जगह, आपको वहां पर आपको आसानी से होगा ग्रेविटी का यूज करने से, आपको पावर और फ्यूल में आपको बचत हो जाएगा। स्टैंडराइज द हैंडलिंग इक्विपमेंट टू एक्सटेंड पॉसिबल एज मिट मीन्स इंटरचेंजेबल, बेटर यूटिलाइजेशन ऑफ द हैंडलिंग इक्विपमेंट एंड लेसर स्पेयर्स हैंडलिंग। ये आप कीजिए, इंस्टॉल ए रेगुलर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस प्रोग्राम, एक रेगुलर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस प्रोग्राम आप उसमें लगाइए फॉर मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट सो दैट डाउन टाइम इज द मिनिमम। इंस्टॉल ए रेगुलर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस प्रोग्राम है ना। सिलेक्शन ऑफ द हैंडलिंग इक्विपमेंट क्राइटेरिया ऑफ द फैसिबिलिटी एडेप्टेबिलिटी मस्ट बी गवर्निंग फैक्टर्स, दिस विल इंश्योर दैट द इन्वेस्टमेंट इन स्पेशल पर्पस हैंडलिंग इक्विपमेंट बी केप्ट मिनिमम, वेट ऑफ द यूनिट लोड मस्ट बी मैक्सिमम, हैंडलिंग ट्रिप इज द टू बी प्रोडक्टिव। जो आपका वेट ऑफ द यूनिट लोड जो है वो आपको मैक्सिमम होना चाहिए जिससे कि हैंडलिंग ट्रिप जो है आपको प्रोडक्टिव हो जाए। आठवां गाइडलाइन है वर्क स्टडी एस्पेक्ट्स सच एज इलिमिनेशन ऑफ द अननेसेसरी मूवमेंट एंड कॉम्बिनेशन ऑफ द प्रोसेसेस शुड बी कंसीडर्ड व्हाइल इंस्टॉलिंग एंड द मटेरियल हैंडलिंग डिवाइसेस है ना। नॉन प्रोडक्टिव ऑपरेशंस इन हैंडलिंग सच एज लोडिंग शुड बी केप्ट एट द मूवमेंट है ना। ये आपको गाइडलाइंस आपको दिया हुआ है। और फिर मैं दोबारा आपको अटेंडेंस ले लेता हूँ, कुछ लड़के नए ज्वाइन किए हैं तो दोबारा अटेंडेंस में ले लेता हूँ। हिमांशु जी 17, राखी जी 37, प्रेजेंट सर, हाँ बताइए
सर मैं इससे पहले नेपाल गई थी तो वहां नेटवर्क का इशू नहीं था सर, इससे पहले की अटेंडेंस काटना मत सर। अच्छा ठीक है, मैं तो आपका कंप्लेंट सुन लिया, लेकिन आप जो है ना ये अटेंडेंस चली जाती है कॉलेज में रेगुलर, तो आप अमित गुप्ता जी से बात कीजिए। मैं ठीक है, मैं आपका कंप्लेंट लिख लिया आपका, मैं कर दूंगा आप देखिए। ओके सर, थैंक यू। सर मेरी भी जो अटेंडेंस रहती है ना सर, वो वाली लगा देना, एक दो क्लास अगर मैं छूट गयो तो। सर रोल नंबर 18। हाँ एक दो अटेंडेंस मैं उसमें आपको लगा दूंगा है ना, लेकिन ये रोल नंबर 18 सर। तो आप अमित गुप्ता जी से थोड़ा सा उसमें कांटेक्ट कीजिए सर। रोल नंबर 18। हाँ हाँ रोल नंबर 31 प्रिंस सरोवा फ्रॉम फरीदाबाद। प्रिंस सरोवा जी 31 का अटेंडेंस लग गया, शिखर जी 41, 39 सर मैं कह रहा हूँ पुरानी वाली। नहीं पुरानी तो वो चली जाती है ना, वो कॉलेज में चली जाती है। अच्छा सर 24 हो गई कार्तिक। हाँ कार्तिक जी का हो गया ठीक है सर। अगली अगर मेरी एक दो क्लास छूट जाए ना तो आप ऐसे ही लगा देना 31 की प्रेजेंट, मेरे नेटवर्क इशू रहता है यहाँ पे। नहीं ठीक है, आप जो है अमित गुप्ता जी से बात कीजिए, मैं जो है आपका कंप्लेंट लिख लिया, नेटवर्क इशू है, मैं आपका कर दूंगा है ना। थैंक यू सर। ठीक है सर। बहुत लड़कों का नेटवर्क इशू रह रहा है तो वो आपको दिक्कत है, खोल दो ना सर। हाँ हाँ 39 रौनक कुमार जी और आशीष जी 7, आशीष जी 7 का हो गया। चंदन शाह जी 8, हिमांशु पुंडीर जी 18, जैनेश चौहान जी 22। सर रोल नंबर 9 और रोल नंबर 33 का भी सर नेटवर्क इशू है, चिराग सैनी और राहुल चौधरी का, वो मेरे को मैसेज कर रहे थे। अच्छा नेटवर्क इशू है। हाँ उनका बट